नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में। यूपी ट्रिपल की जूनियर असिस्टेंट 2019 की टाइपिंग शुरू हो चुकी है और आज 2 शिफ्ट में टाइपिंग हुई है। 8 बजे रिपोर्टिंग टाइम और 12 बजे रिपोर्टिंग टाइम था, जिनको लगभग 2 से ढाई घंटे बाद टाइपिंग करा ली गई है। और मैं आपको मैंने वीडियो भी अपलोड किए हैं, जिसमें मैंने टाइपिंग के बारे में बताया है कि कैसा मैटर आ रहा है और कैसी वहाँ व्यवस्था है, और साथ ही डेली कितने स्टूडेंट टाइपिंग दे रहे हैं, कितने फेल हुए, ये सब जानकारियाँ आपको यहाँ पे मिल रही हैं। तो हमारे चैनल पे जुड़े रहें, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियोस आपको मिलते रहते हैं। तो जुड़े रहें चैनल से। और जो लोग 24 जून को टाइपिंग दे रहे हैं, उनके लिए मेरी एडवाइस है कि आप जाएं टाइपिंग देने, तो आप आधे घंटे लगभग पहले पहुंच जाएं रिपोर्टिंग टाइम से। अगर आपका सेकेंड शिफ्ट में है तो 12 बजे का है, अगर फर्स्ट शिफ्ट में है तो आपको 8 बजे का है। तो आपको रिपोर्टिंग टाइम में 7:30 बजे पहुंच जाना है, जिससे आपको किसी भी समस्या का सामना ना करना पड़े। क्योंकि आज 3 लड़कों को बाहर कर दिया गया है, क्योंकि वो लेट पहुँचे थे टाइपिंग देने। तो मेरा मानना है कि आप पहले पहुँचेंगे तो इतने 2 साल से आप इंतज़ार कर रहे हैं टाइपिंग का, और मौका आया है तो आपको आधा घंटा जल्दी पहुंचने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और एनर्जी ड्रिंक या कुछ ऐसी चीज़ लेके जाएं, टॉफ़ी, या कुछ लोग धूम्रपान करते हैं, तो उनके लिए यही रहे कि आप बाहर से ही मतलब करके जाएं, अंदर कुछ नहीं करना है, बस माइंड फ्रेश करने के लिए कुछ व्यवस्था करके जाएं ऐसे। क्योंकि ये 2 घंटे 2.5 घंटे आपको बैठना पड़ेगा, तो आपको थोड़ा बोरिंग फील होगी, क्योंकि आज 2-2.5 घंटे लोगों को बैठना पड़ा है। तो इसलिए मेरा मानना है कि आप कुछ अपना एनर्जी ड्रिंक या कुछ लेके जाएं, और बोतल में पानी लेके जाएं, जिससे आप वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट देने जाएं, वहाँ रूम में लिए जाएं। वहाँ खैर ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस 20 मिनट 25 मिनट में आप टाइपिंग देके निकल लेंगे। और उसके पहले जो और सब कार्यक्रम है, जैसे कि आपके बायोमेट्रिक और आपका आईडी प्रूफ चेक करना, ये सब चीज़ें आप पहले होती हैं। और आपको कुछ देर के लिए वेट करने के लिए बैठाया जाता है गैलरी में, और उसके बाद आपको टाइपिंग टेस्ट देने के लिए जाने को कहा जाता है। और फॉर्म फिल कराया जाता है, जिसमें आपको कौन सा फ़ॉन्ट चाहिए इसके बारे में आपसे पूछा जाता है। आप वहाँ पे फ़ॉन्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको हम जब सिस्टम पे बैठेंगे तो वहाँ भी आप फ़ॉन्ट सेलेक्ट करके टाइपिंग शुरू कर सकते हैं। और आपको MS वर्ड पे टाइपिंग करने का मौका मिलेगा। MS वर्ड पे कुछ टाइम आप टाइपिंग कर सकते हैं, 1-2 मिनट 5 मिनट करके। उसके बाद आप प्रैक्टिस हो जाएगी, आप आराम से रोल नंबर अपना फिल करके अपना शुरू कर सकते हैं टाइपिंग। और टाइपिंग में आज कई लड़के फेल हुए। एक फ्रेंड ने हमारे, उन्होंने 29 वर्ड पर मिनट इंग्लिश की गई है, तो मुझे बहुत दुख हुआ कि उनका 1 वर्ड पर मिनट से रह गया। तो थोड़ा ध्यान रखिएगा, आप लोग भी डरना नहीं है, टाइपिंग आराम से करनी है, जिससे आप क्वालिफाई कर लें। आराम से टाइपिंग करना है, स्पीड से टाइपिंग मत करना। स्पीड अगर आप ज़्यादा करते हैं तो एक्यूरेसी आपकी गड़बड़ हो जाएगी और स्पीड आपकी कम हो जाएगी। आराम से टाइपिंग करेंगे, एक्यूरेसी भी अच्छी रहेगी, स्पीड भी बढ़ेगी। आप घर पे प्रैक्टिस करके ये चीज़ देख सकते हैं, ऐसा ही होता है टाइपिंग में। अगर आप हड़बड़ाहट में टाइपिंग करेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। तो 24 जून के अभ्यर्थियों के लिए मेरी ज़रूरी बातें यही हैं कि आप पूरे डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएं, और आधा घंटा पहले पहुँचे टाइपिंग सेंटर पे। और किसी के बहकावे में ना आए कि टाइपिंग हार्ड है। मैंने वीडियो अपलोड किए हैं यूट्यूब पे, आप वहाँ पे देख सकते हैं कि कैसी टाइपिंग आ रही है। मैंने सॉफ्टवेयर का नाम भी बताया है, मेरी टाइपिंग का मैंने रिव्यू भी दिया है। तो आप वहाँ पे देख के आराम से टाइपिंग कीजिए, आपकी टाइपिंग निकल जाएगी। अगर 24 जून को आपकी टाइपिंग है तो आपको टाइपिंग बंद कर देनी है, बिल्कुल नहीं छूना है कीबोर्ड, और कल आपको आराम से टाइपिंग देनी है। और मैं समझ रहा हूँ कि आप पहुँच चुके होंगे लखनऊ, जो लोग बाहर के हैं, और जो नज़दीक के हैं वो भी पहुँचने की कोशिश कर रहे होंगे। तो पहुँच जाएंगे आराम से, और आराम से अच्छी नींद लीजिए और आराम से जाइए, टाइपिंग दीजिए। बेस्ट ऑफ लक आप लोगों के लिए। और आगे
सिलेक्शन की हार्दिक शुभकामनाएं। आपका 100% टाइपिंग निकलेगी, ये मेरा भरोसा है, अगर मेरे वीडियोज़ आपने फॉलो किए हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद। लगे रहिए, जूनियर असिस्टेंट बन के दिखाइए।